गाइस कैसा आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में। और गाइस आज की इस नई वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप अपने YouTube चैनल का नाम कैसे बदल सकते हैं, और आपको अगर ऑडियो इफेक्ट्स ये सब लेने हैं तो वो कहाँ से ले सकते हैं। तो ये मैं आपको बता दूं कि ये दोनों भी ये नेम तो आप YouTube से ही चेंज करेंगे, लेकिन ऑडियो इफेक्ट्स भी आप YouTube से ही डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो गाइस आपको सबसे पहले तो आपको अपने गूगल क्रोम को ओपन करना है। जब आपका गूगल क्रोम ओपन हो जाएगा तो आपको यूट्यूब पर जाना है। यूट्यूब पर जाके आपका जो अगर चैनल है तो चैनल का जो यहाँ ऑप्शन आएगा ना, उसमें आपने क्लिक करना है। तो देखिए आपने यहाँ पे क्लिक करना है और फिर यहाँ से यूट्यूब स्टूडियो में चल जाना है। जब आप यूट्यूब स्टूडियो में चल जाएंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा सा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ये जो आपको यहाँ दिख रहा है, यहाँ से आपको देखिए, यहाँ से आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते हैं आपके सामने कस्टमाइजेशन आ जाएगा। कस्टमाइजेशन में जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा सा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ कुछ नहीं करना है, बस आपको यह बेसिक इन्फो में क्लिक करना है। तो देखिए इसको देखकर आप समझ जाएंगे, लेकिन मैं आपको बता भी देता हूँ। देखिए ये जो एडिट चैनल नेम है इसको आप क्लिक कर दें। इसको क्लिक करने के बाद आपको यहाँ ये टाइप कर सकते हैं। जैसे मेरे चैनल का नाम है कार्तिक गेम हैशटैग, तो मैं इसको कार्तिक गेम ऐसे करूँगा। ये मैंने ये कट कर दिया है। अब इसके बाद आपको यहाँ से पब्लिश पब्लिश दबा देना है। ये पब्लिश पर करेंगे तो देखिए ये ऊपर लाइन आके आपका नेम, देखिए मेरा नेम कार्तिक गेम एज हो गया है। अब मेरे को वापस करना है तो मैं यहाँ से वापस जाके मैं वापस टेक लिख दूंगा और वापस यहाँ से पब्लिश कर दूंगा। इसके बाद अब आपको ऑडियोज वगैरह लेने हैं तो यहाँ नीचे आप ऑडियो ऑडियो लाइब्रेरी में जा सकते हैं। ऑडियो लाइब्रेरी में जाएंगे तो आपके सामने कुछ मतलब सारे ऑडियोज आ जाएंगे। देखिए ऑडियो लाइब्रेरी, ये देखिए खूब खूब सारे ऑडियोज हैं। आप इनमें से प्ले करके सुन सकते हैं जो भी आपको पसंद आए, है ना। और इसके बाद आप जिस पे अगर मान लो जो आपको पसंद आ जाता है, आपको उसको डाउनलोड करना है तो उस पर जस्ट ये एरो रखिए और यहाँ जाके डाउनलोड का बटन आ जाएगा। जैसे मेरे ये करना है, मैं करना नहीं है लेकिन मैं आपको बताने के लिए कर देता हूँ। ठीक है, अब मैंने यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन क्लिक कर दिया तो देखिए यहाँ से आपका ये डाउनलोड हो चुका है। ठीक है, अब आप इसको अपने कोई सा भी प्लेयर हो, MP3 हो या विंडोज या VLC हो, उसमें करते हैं। अभी तो मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। इसके बाद ये तो आपके साउंड, ये तो आपको फ्री म्यूजिक आप ले सकते हैं। अब आपको साउंड इफेक्ट चाहिए तो यहाँ से आ जाइए। यहाँ आके आपको और भी सारे साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। इनमें भी वही सिस्टम है, आपको यहाँ जाना है, यहाँ डाउनलोड का बटन आ जाएगा और आपको क्लिक कर देना है। तो गाइस ऐसे करके आप अपना यूट्यूब का नेम यूट्यूब चैनल का नेम भी बदल सकते हैं और ना ऑडियोज भी ले सकते हैं फ्री। तो गाइस आज की वाली इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। गुड बाय।